हेलो दोस्तों, राजी इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। तो आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों देखिए, मेरे पास यह इंटेक्स का होम थिएटर आया हुआ है जिसका मॉडल नंबर है IT1875SUF। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले आप लोगों को फॉल्ट बता देता हूँ। इसमें फॉल्ट क्या है, तो इसका ये देखिए मेन लीड है और मैं इसको सीरीज में खोस लेता हूँ। देखिए यह मेरा सीरीज वाला बल्ब है। तो दोस्तों देखिए यह होम थिएटर में लाइन आ चुका है। और दोस्तों इसमें यह प्रॉब्लम है ना कि मतलब जब इससे सॉन्ग प्ले कर रहे हैं इस लीड से मोबाइल से सॉन्ग प्ले कर रहे हैं तो इतना धीमा आवाज़ आ रहा है, इतना धीमा आवाज़ कि थोड़ा सा सुनाई दे रहा है। जैसे इसको कान पर लेकर सुनेंगे कान में तब सुनाई देगा। इतना धीमे आ रहा है कि इसमें मोबाइल में भी इसका आवाज़ आप लोगों को सुनाई नहीं देगा। तो दोस्तों इसमें यही फॉल्ट है। देखिए यह लाइन इसमें आ रहा है, सब ओके है। तो दोस्तों सबसे पहले इसको खोल लेते हैं। दोस्तों यह ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है, बहुत छोटी सी वीडियो आप लोग को समझाने के लिए मैं बना रहा हूँ। ऐसा आपके पास फॉल्ट आ सकता है। इसमें देखिए दोस्तों आउटपुट पावर 12 वाट प्लस 3WX2 और एसी सप्लाई 220 वोल्ट। तो दोस्तों सबसे पहले इसको खोल लेते हैं और उसके बाद देखिए मैंने इसको पहले ही सारा पेज खोल लिया था कि वीडियो ज़रा लंबा ना बने। तो दोस्तों देखिए यह इसका मदरबोर्ड है, ये वाला। तो यह फॉल्ट दोस्तों पता है कब आता है, जब ये आईसी है ना, ये आईसी ख़राब हो जाता है तो धीमा आवाज़ आता है, बहुत धीमा आवाज़। तो यह आईसी ख़राब हो चुका है। आप कुछ भी चेंज कर लीजिए इसमें, ये चेंज कर लिए वॉल्यूम या कुछ भी इसमें, ये क्या बोला था, कैपेसिटर या कुछ भी चेंज कर लीजिए, ये ठीक नहीं होगा। इसमें सिर्फ ये आईसी चेंज कर दीजिए, आपका धीमा आवाज़ बहुत तेज़ हो जाएगा। तो दोस्तों यही छोटी सी जानकारी थी आप लोगों को बताना चाहा, इसलिए यह वीडियो बना रहा हूँ। और दोस्तों मेरे वीडियो में नॉइज़ बहुत आता है तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। और दोस्तों मेरे पास अभी आईसी अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं इसको लगाकर नहीं दिखा सकता हूँ। जब आईसी आएगा मैं बाज़ार से, मार्केट से कीन कर लाऊंगा। अभी देखते हैं मिलता है कि नहीं। बहुत ये ओल्ड मॉडल का होम थिएटर है, बहुत पुराना। तो इसका आईसी मिल जाएगा तो आप लोगों को बताऊंगा, वीडियो बनाकर एक फिर अपलोड करूंगा। कमेंट ज़रूर कीजिएगा अगर वीडियो चाहिए तो। और दोस्तों इसका आईसी नंबर दिखा देता हूँ क्या है। तो सबसे पहले लाइट ऑन कर लेते हैं और CD 2025 नहीं दिखाई दे रहा है होगा आपको, तो इसमें लिखा हुआ है CD 2025 HCP आईसी नंबर है। तो दोस्तों देखते हैं मार्केट में मिलता है या नहीं। मार्केट में मिल जाएगा तो फिर से एक वीडियो ऐसे ही लगाकर आप लोगों को बनाकर दिखाऊंगा। तो दोस्तों सब इसमें मतलब ठीक ठाक है। देखिए लाइन भी आ रहा है और बट आवाज़ बहुत धीमा आ रहा है। और भी अगर वीडियो इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर ले। मैं हर एक रोज़ इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित नई नई वीडियो बनाता हूँ। और दोस्तों मुझे उतना मतलब अभी बोलने का एक्सपीरियंस नहीं है और इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। धन्यवाद दोस्तों, थैंक्स।